तो फाइनली फ्रेंड इंजन जो है स्टार्ट हो चुका है। आप इसकी साउंड जो है सुन सकते हैं। हाँ बिल्कुल पक्का यार। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। बाकी की नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हमारा इंजन जो है सो सक्सेसफुल हुआ है कि नहीं। तब तक के लिए चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।